तेलंगाना और आंध्र प्रदेश पर एवं महाराष्ट्र में लगाण वर्षा तांडव रचुची। 2 दिन है महाराष्ट्र विभिन्न स्थान में अविश्रांत वर्षा लगी रही। फल 27 जनकर एवं पर्यंत मृत्यु हो सारी बेले लक्षाधिक लोक पानी घेर अच्छा। विशेषकर पुणे, सोलापुर, सिंगली, सतारा और कोल्हापुर में 2 दिन है लगी रही वर्षा जो साधारण जनजीवन अस्तव्यस्त हो पड़ा। 3टी जिले में तलिया अंचल रोकवा लोकों सुरक्षित स्थान को नि सोलापुर में केवल 70,000 अधिक लोक, पांधरपुर तहसिल 46 गांव 10,000 लोकों स्थानांतर तेज आहरी 2 दिन महाराष्ट्र विभिन्न स्थान में वर्षा हेब बोली पाणीपाग विभाग पूर्वानुमान करिछि। सेपटे लगाण वर्षा जो कर्नाटक स्थिति संगीन रही। राज्यर एकाधिक अंचल पानी घेर रही। कालुबर्गी जिला अफजलपुर थिबा सोना ब्यारेज भीमा नदी को 5,11,000 क्यूसेक जल छड़ा जाउथिबारु बन्या परिस्थिति आहरी भयंकर हेबो बोली आशंका कर जाउछि। वर्तमान सुधा यादगिरी, रायचूर, बल्लारी, बिदार, विजयपुर, बागलकोट, बेलागावी, दक्षिण कन्नड़, टुडुपी, उत्तर कन्नड़, गाड़ा, कोपाल, हावेरी और धरवाड़ बन्या जो अधिक प्रभावित होइछि। तेबे बन्या 515टी पशु प्राण हराइथिबा जଣା पड़िछि। ब्यूरो रिपोर्ट, कोणार्क न्यूज।